हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मानिका किचन। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे गुड़ पाक जो सर्दियों में बहुत ही ज़रूरी होता है खाने के लिए। तो सबसे पहले लेंगे हम एक कढ़ाई, उसमें डालेंगे हम 1 कप मखाने। जी हाँ फ्रेंड्स, मखाने तो हमें बहुत ही सेहतमंद होते हैं, इसमें काफ़ी ज़्यादा फाइबर होता है, इसलिए हम इसमें मखाने का यूज़ करेंगे। बस 1 मिनट के लिए हमें इसे अच्छे से रोस्ट करना है। अब हम इसे निकाल देंगे। अब इसमें डालेंगे हम 3 चम्मच तिल। यहाँ पर मैंने 3 चम्मच तिल लिए हैं, ये सफ़ेद रंग के तिल हैं। इसे भी हम 1 मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। तिल निकाल लिए। इन दोनों चीज़ों को हम मिक्सर जार में एक पाउडर तैयार कर लेंगे। अब लेंगे उसी कढ़ाई में 1 बड़ा चम्मच देसी घी। अब डालेंगे इसमें आधा कप बेसन। जी हाँ फ्रेंड्स, जो बेसन होता है वो भी गर्म होता है, तो सर्दियों में तो हमें गर्म चीज़ खाने की बहुत ज़रूरत है। बस इसी के हम अच्छे से मिक्स करेंगे, इसे हम अच्छे से पकाएंगे। फ्रेंड्स, ये गुड़ पाक बनाएंगे तो बहुत ही जो सर्दी है वो आपको कभी छू भी नहीं पाएगी, और जुकाम, सर्दी, खांसी तो अब आपको कभी पकड़ ही नहीं पाएगी। इसी में डाल देंगे हम 1.5 कप गेहूं का आटा। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। बस इसे हम चलाते रहेंगे। इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक ये ब्राउन ना हो जाए। देखिए फ्रेंड, जो हमारा गेहूं का आटा और बेसन है वो उन्होंने कलर बिल्कुल ब्राउन कर लिया। आप जितना हो सके उसे पका सकते हो, उतना ही टेस्टी हमारा गुड़ पाक बनकर तैयार होगा। इसे हम अच्छे से मिलाएंगे। अब मैं इसमें डालूंगी गोंद। फ्रेंड्स, मेरे पास यहाँ पर गोंद का पाउडर है, मैं उसी का यूज़ कर रही हूँ। आपके पास जो सिंपल गोंद है उसका भी यूज़ कर सकते हो। गोंद का तो बहुत ही फ़ायदे हैं, इसमें काफ़ी ज़्यादा में फाइबर होता है और ये हमारी हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब हम रखेंगे कढ़ाई, इसमें डालेंगे हम 2 कप के करीब गुड़ और आधा कप डालेंगे हम इसमें पानी। फ्रेंड, इस समय हमें जो गुड़ है उसको सिर्फ मेल्ट करना है, कोई चाशनी नहीं बनानी, कुछ नहीं करना, सिर्फ हमें गुड़ को अच्छे से मेल्ट करना है। फ्रेंड, इसमें हमने जो तेल का यूज़ किया है, मखाने का यूज़ किया और गोंद का यूज़ किया है और खसखस भी डालेंगे हम इसमें, तो ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है हमारे शरीर के लिए। बस अब हम जो मिक्सचर है वो सब इसमें डाल देंगे, अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। सर्दियों के लिए ये जो गुड़ पाक मिठाई है वो बहुत ही हमारे लिए फ़ायदा करती है, हमें सर्दी खांसी नहीं लगने देती और जुकाम तो बिल्कुल ही नहीं। बस इसी तरह से हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। चलाते रहें। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा दूध। इसमें मैंने येलो फूड कलर मिलाया है, आपकी इच्छा है आप मिलाएं या ना मिलाएं, वो आपकी इच्छा है, इससे कलर अच्छा आएगा। बस अच्छे से करेंगे इसे मिक्स। देखिए फ्रेंड्स, जो हमारी मिठाई है उसका कलर कितना प्यारा आया है। अब हम इसमें डाल देंगे मखाने का पाउडर। जो हमने मखाने भुने हुए थे उसको ग्राइंड करके उसका पाउडर बना लिया है। अब हम इसे डाल देंगे, करेंगे अच्छे से मिक्स। अब इसमें डाल देंगे तिल का पाउडर, आधा चम्मच डाला है मैंने यहाँ पर सौंठ का पाउडर, आधा चम्मच डाला है इलायची पाउडर। इन्हें करेंगे अच्छे से मिक्स। देखिए फ्रेंड, जो हमारा डो है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम लेंगे एक थाली, उसको अच्छे से घी से ग्रीस कर लेंगे। अब डाल देंगे अपना जो हमने डो बना रखा है वो। फ्रेंड्स, आप एक बार ज़रूर इस रेसिपी को बनाएं और अपने बच्चों को भी खिलाएं और बूढ़ों को भी खिलाएं। इससे आपके बच्चों को कभी सर्दी नहीं लगेगी और
बड़ों को तो बहुत ताकत मिलेगी। इससे हड्डियां भी मजबूत होती हैं और सर्दी खांसी बिल्कुल नहीं लगती। फ्रेंड्स, ये बहुत ही फ़ायदा करती है। मैंने इस जो बर्फ़ी है उसको बिल्कुल प्लेन कर दिया है। इसके ऊपर लगा देंगे हम तिल। आप किसी भी तरह से इसे डेकोरेट कर सकते हो, इसमें बादाम काजू कुछ भी लगा सकते हो। फ्रेंड्स, आपकी जो इच्छा आप वो लगाए। बस मैंने तिल से इसको डेकोरेट कर दिया। अब इसे रख देंगे हम 1.5 घंटे के लिए रूम टेम्परेचर में ठंडी होने के लिए। 1.5 घंटा हो चुका है। अब हम इसे कर लेंगे पीस। फ्रेंड्स, आप पीस अपने अकॉर्डिंग जैसे मर्जी छोटे बड़े काट सकते हो। देखिए फ्रेंड, जो नाइफ है वो कितना स्मूथली हमारी बर्फ़ी में चल रहा है। इसको देखकर तो आपको पता चल ही रहा होगा जो हमारी मिठाई है वो कितनी सॉफ्ट और टेस्टी बनी है। बस हम इसी तरह से अपनी मिठाई के पीस कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बस इसी तरह से हम सभी पीसों को अलग अलग निकाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, कितनी आसानी से जो हमारे पीस हैं वो निकल कर बाहर आ रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप ज़रूर एक बार ट्राई करें, आपको बहुत ही ज़्यादा इसका फ़ायदा लगेगा। तो आप देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको एक बर्फ़ी का पीस तोड़कर भी दिखाऊंगी कि ये कितनी सॉफ्ट और टेस्टी बनी है। देखिए फ्रेंड्स, कितनी सॉफ्ट बनी है हमारी बर्फ़ी। अब मैंने इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर दिया। अब हमने मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। बाय बाय।